गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं मैंने ये वॉश बेसिन फिट किया है और आप देख सकते हैं कितनी अच्छी फिनिशिंग आई है। देखो गाइस, हैंड शावर प्लस यहाँ हमारा वॉशिंग मशीन पॉइंट है और ये आप देख सकते हैं हैंगर, बॉल हैंगिंग सीट प्लस मिक्सचर विद हैंड शावर। और ये आगे आप देख सकते हैं वॉश बेसिन पेडिशनल टाइप।